अरे राजू, कहाँ था तू इतनी देर से? मैं तुम्हें कब से ढूंढ रहा हूँ। यहीं पर था मैं मालिक, अपने दोस्तों से मिलने गया था मैं। तुम्हारे दोस्त? तुमने अपने दोस्तों के बारे में कभी बताया नहीं राजू मुझे। हाँ मालिक, मैंने आपको बताया नहीं कभी, मगर मेरे दो दोस्त थे। अच्छा, घूमने आए हैं तुम्हारे दोस्त? तुम्हें भी उनके साथ घूमने जाना है राजू कहीं पे? नहीं मालिक, मेरे दोस्त घूमने नहीं आए, वो मुसीबत में है इसलिए मेरे पास आए हैं। अच्छा, मुसीबत में है इसलिए आए हैं। मुझे लगा घूमने आए हैं। मगर ऐसी क्या मुसीबत आ पड़ी है उन पे जो उन्हें यहाँ पे आना पड़ा हमारे पास? मालिक, वो जहाँ रह रहे हैं ना, वहाँ उन्हें कुछ खाने को नहीं मिल रहा, इसलिए वो यहाँ मेरे पास आए हैं मदद के लिए। मालिक, आपसे एक रिक्वेस्ट है, क्यों ना हम उन दोनों को हमारे साथ रख ले। हाँ राजू, तुम कह रहे हो तो हम उन दोनों को हमारे साथ ही रख लेते हैं। ठीक है मालिक, तो मैं एक अपने दोस्त को जाके ये खुशखबरी बता देता हूँ।